कबूतर भाई, क्यों ना हम एक आम का पेड़ लगाएं? तोता और कबूतर ने मिलकर जमीन में एक छोटा सा गड्ढा खोदा। बड़ी ही सावधानी से उन्होंने आम का बीज उसमें डाला। पास ही एक छोटी बाल्टी में पानी रखा था। तोते ने धीरे से पानी डाला। कबूतर बोला, अब बस थोड़ा धैर्य रखना होगा। एक दिन कुछ बच्चे और जानवर आए और बोले, अरे, इतना छोटा सा पौधा। वे हंसने लगे। लेकिन तोता और कबूतर ने हार नहीं मानी। तोता बोला, एक दिन यही पौधा बड़ा पेड़ बनेगा, देख लेना। पौधा अब एक बड़ा आम का पेड़ बन गया। उस पर सुंदर पीले फूल खिल गए थे। तोता और कबूतर खुशी से बोले, देखो, हमारे प्यार और मेहनत ने रंग ला दिया।